डे 7 ऑफ 100 डेज ऑफ टिकटॉक। कैसा रहेगा अगर सुबह अलार्म बंद करने के लिए आपको कुछ टास्क परफॉर्म करने पड़े? क्या? अगर आप भी उन लोगों में से जो सुबह अलार्म बंद करके वापस सो जाते हो तो ये वीडियो फिर आपके लिए है। तो वीडियो को पूरी देखना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे टिप्स और ट्रिक्स आपको मिलती रहे। तो प्ले स्टोर पे एक एप्लीकेशन है, उसका नाम है अलार्मली। तो ये एप्लीकेशन जनरली क्या करता है, आपको अलार्म बंद करने के लिए आपको कुछ टास्क परफॉर्म करने पड़ते हैं और टास्क भी बड़े इंटरेस्टिंग होते हैं। जैसे आपको 10 बार पुशअप्स लगाना है या फिर 30 बार फोन को शेक करना है या फिर 100 स्टेप्स करना है। इस टाइप के इंटरेस्टिंग टास्क होते हैं जो आपकी फिटनेस को भी फोकस करते हैं और आपको सुबह जल्दी उठने में भी हेल्प करते हैं। तो आपको भी अगर सुबह जल्दी उठने में प्रॉब्लम आती है तो ये एप्लीकेशन जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो और फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि ऐसे टिप्स और ट्रिक्स आपको मिलती रहे। ठीक है।